रात में लेटते ही खांसी शुरू, दिन भर बिल्कुल ठीक रहते हैं और रात में परेशान। अगर ऐसा बार बार हो रहा है तो ये कोई साधारण खांसी नहीं, इसे नज़रअंदाज करना भारी पड़ सकता है। रात में लेटते ही नाक और गले का म्यूकस पीछे की ओर गले में बहने लगता है, इसे पोस्ट नेजल ड्रिप कहते हैं। ये एलर्जी, साइनस, अस्थमा या फेफड़ों की दूसरी बीमारियों का संकेत हो सकता है। अब बताइए, आप कितने दिनों से सिर्फ खांसी का सिरप पी रहे हैं? कमेंट में लिखिए। कफ सिरप सिर्फ बीमारी के लक्षण छुपाता है, बीमारी को जड़ से नहीं मिटाता। रात की खांसी का सही इलाज चेस्ट स्पेशलिस्ट से जांच के बाद ही होता है। ये वीडियो किसी ऐसे व्यक्ति के साथ शेयर करें जो रात में खांसी से परेशान हो। ऐसी और भी स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के लिए हमें फॉलो करें। अगर आप लखनऊ में हैं तो प्रोफाइल लिंक से कंसल्टेशन बुक करें।